Hello students, so today we will see about the MCQs from our first topic, that is ultrastructure of a prokaryotic cell. तो ये जो मैं MCQs यहाँ पे लेने वाला हूँ ये पहले टॉपिक से हैं और ये पूरे MCQs these are very important and आपकी जो winter 2020 exam and summer 2021 exam जो होने वाली है ये MCQ pattern में होने वाली है और these MCQs that will be very helpful to your these winter 2020 and summer 2021 exam. So let's start these MCQs. Our topic is that is ultrastructure of prokaryotic cell. So we are going to see the MCQs from this topic here. The first MCQ is, these are very important MCQ, बहुत important MCQs है आपके लिए और पहला MCQ है bacteria having clusters of flagella at both poles. पोल्स मतलब यहाँ पे एंड्स, बोथ पोल्स ऑफ सेल्स आर नोन एज आपके समझ में ये क्वेश्चन आया होगा कि बैक्टीरिया को अगर उसके दोनों पोल्स को या एंड्स को फ्लैजेलस अगर वहां पे प्रेजेंट है तो उसे हम क्या कहेंगे. ऑप्शन ए है लोफोट्राइकस, ये एक ऑप्शन हो गया. दूसरा ऑप्शन है पेरिट्राइकस, तीसरा ऑप्शन है एम्फीट्राइकस और चौथा ऑप्शन है मोनोट्राइकस. सो फ्रेंड्स, नो व्हाट इज द क्वेश्चन हियर. Bacteria having clusters or we can say bunch of flagella at both poles of cells are known as. Ye flagella, what is the role of flagella here? This flagella which is present in bacteria, this is very helpful for the movement of bacteria from one location to another location and that is called as motility. So this flagella, it is responsible for the motility of bacteria. So with the help of this flagella that bacteria move from one location to another location. और flagella की जो arrangement है ये अलग अलग प्रकार की arrangement है यहाँ पे. जैसे कि question हमारा ये है कि flagella अगर दोनों end पे present है and there is a cluster तो उसे क्या कहते हैं. So that type of flagella or that type of flagella arrangement it is called as amphitrichus. तो इस question का answer जो correct answer है वो है amphitrichus क्योंकि flagella, so it has a different arrangement. Suppose this is the bacterial cell here and that flagella, there is a cluster of flagella is present at both the ends like this here. So this is called as amphitrichous flagella. It is known as amphitrichous flagella. Now if the flagella is present, so what is meant by lophotrichous here? Lophotrichous means that flagella is present at a single end or one end here just like this here. So this is called as lophotrichous. So such type of arrangement of flagella it is called as lophotrichous. What is meant by peritrichous? Peri means here surrounding. Agar wo flagella bacteria ke pure surface pe present hai just like this here, so that flagella it is present throughout the surface of bacteria, then that type of flagellar arrangement it is called as peritrichous. So this is called as peritrichous flagella. तो ये हो गया, इसे हम क्या कहेंगे. This is called as peritrichous flagella. And what is meant by monotrichous? Mono means single. So there is a only one flagella is present here. So like this here. So this is called as monotrichous flagella. Okay? तो आपके समझ में आया होगा कि व्हाट इज मीन बाय लोफोट्राइकस, व्हाट इज मीन बाय पेरिट्राइकस.
एम्फीट्राइकस किसे कहते हैं और मोनोट्राइकस किसे कहते हैं। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जो है वो है दैट इज सी ऑप्शन विच इज नथिंग बट दी दैट इज कॉल्ड एज एम्फीट्राइकस फ्लैजेला। ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन। नाउ सी द क्वेश्चन नंबर टू। सो क्वेश्चन नंबर टू इज द क्वेश्चन नंबर टू इज साल्मोनेला टाइफी हैज Salmonella typhi has which type of flagella arrangement? Okay, this is the question, second question here. So, Salmonella typhi, it is the name of bacteria and it is the causative agent of a disease called as typhoid. Salmonella typhi, it is a causative agent of a disease called as typhoid, which is actually a foodborne and waterborne disease. Salmonella typhoid, it is a waterborne or foodborne disease, and the causative agent is this Salmonella typhi, which is the name of that bacteria. This bacteria is rod shaped bacteria. Okay, and so which type of flagellar arrangement is present in this bacteria? The options are, option A is, see, the first option is amphitrichus, then B option is peritrichus, C option is monotrichus, and D option is lophotrichus. So friends, all of you know that what is or what are these arrangement of flagella. हमने amphitrichus का मतलब क्या है, peritrichus flagella arrangement मतलब क्या है, monotrichus arrangement मतलब क्या है, lophotrichus मतलब क्या है, ये हमने पहले क्वेश्चन में देखा है। और अभी हमें क्वेश्चन है Salmonella typhi में कौन से प्रकार की flagellar arrangement present है। So the correct answer of this question is B option, that is peritrichus. So what is meant by peritrichus here? So this is a flagella, that Salmonella typhi here, and peritrichus का मतलब है that flagella is present throughout the surface of that bacterial cell. So such type of arrangement is present here, then this is called as peritrichus. ये हो गया second question हमारा। Question आपके समझ में आया होगा और ये concept clear आपके मतलब जरूर होंगे, क्योंकि पहले question में अभी थोड़ा सा detail देखा है उसके बारे में। तीसरा question है the L ring, see the next question about this prokaryotic structure. Next question is, that is question number third, the L ring in gram negative bacterium, L ring in gram negative bacterium, in gram negative bacterium flagella is associated with option A है peptidoglycan, option B है outer membrane, option C है cytoplasmic membrane और प्लाज्मा मेम्ब्रेन, वी कैन सी हियर साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन, और चौथा ऑप्शन है सेल मेम्ब्रेन, दैट इज द सेल मेम्ब्रेन। ओके, ये चार ऑप्शंस हो गए यहां पे। तो फ्रेंड्स, सो फ्लैजेला का क्या स्ट्रक्चर है, दैट वी नो दिस फ्लैजेला, इट इज वेरी हेल्पफुल इन द मूवमेंट ऑफ बैक्टीरिया, सो दैट बैक्टीरिया कैन मूव फ्रॉम वन लोकेशन टू अदर लोकेशन विद द हेल्प ऑफ फ्लैजेला। देन ग्राम नेगेटिव मीन्स हियर, सो देयर इज वन स्टेनिंग टेक्निक इज देयर, एक स्टेनिंग टेक्निक है जिसे हम कहते हैं ग्राम्स स्टेनिंग टेक्निक। सो दिस इज डिस्कवर्ड बाय साइंटिस्ट क्रिश्चियन ग्राम इन 1884।
And in honor of his name, this technique is called as gram staining technique. ये टेक्निक ग्राम स्टेनिंग ने डिस्कवर की है और उसके सम्मान में इस टेक्निक को कहा जाता है ग्राम स्टेनिंग टेक्निक. विद द ऑन द बेसिस ऑफ दिस स्टेनिंग टेक्निक दो प्रकार के बैक्टीरिया हमें मिलते हैं. एक को हम कहते हैं ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया और दूसरे को कहते हैं ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया. ओके, ग्राम पॉजिटिव एंड ग्राम निगेटिव. अभी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो है वो एक तो दिस ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया when observed under microscope they will appear blue violet or purple color. जब staining technique करने के बाद bacteria को observe करते हैं under microscope, अगर उसका color एक तो blue violet और purple है, चाहे वो rod shaped bacteria हो चाहे वो कोका है, तो लेकिन color अगर उनका violet blue और purple है तो उसे हम क्या कहेंगे, gram positive bacteria कहेंगे. और अगर उसका color red, उसका कलर अगर रेड है चाहे वो रॉड शेप बैक्टीरिया हो जनरली और कोका हो, सो दीज रेड कलर बैक्टीरिया रेड और पिंक, सो दीज आर कॉल्ड एज ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया. तो इस तरह से विद द हेल्प ऑफ दिस ग्राम स्टेनिंग टेक्निक दो प्रकार के बैक्टीरिया वहां पे होते हैं, ग्राम पॉजिटिव एंड ग्राम नेगेटिव. सो द रियल रिंग इन ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया फ्लैजेला इज एसोसिएटेड विथ. अभी फ्लैजेला का स्ट्रक्चर हम थोड़ा सा डिटेल देखेंगे. So this flagella, it consists of different rings. Flagella में अलग अलग rings वहां पे present है. So the L ring, it is actually associated with this outer membrane. तो ये जो L ring है which is present or which is a part of flagella, it is associated with this outer membrane. उसके बाद P ring which is present in the flagella. That is the important part of the structure of flagella. अलग अलग rings वहां पे present है. P ring जो है that is associated with peptidoglycan. Peptidoglycan. And then this M and S rings. M and S rings, these are associated with the cytoplasmic membrane. These are associated with cytoplasmic membrane. तो इस तरह से ये तीसरा क्वेश्चन हमारा यहाँ पे हो गया है. क्वेश्चन था हमारा द एल रिंग इन ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियम फ्लैजेला इज एसोसिएटेड विथ, किससे कौन से किससे एसोसिएटेड है, दिस इज एसोसिएटेड विथ द आउटर मेम्ब्रेन. और जो बाकी के रिंग्स है जैसे कि पी रिंग है इट इज एसोसिएटेड विथ पेप्टिडोग्लाइकन एंड एम एंड एस रिंग्स दिस आर एसोसिएटेड विथ साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन. ये हो गया हमारा तीसरा क्वेश्चन. नाउ द क्वेश्चन नंबर फोर इज क्वेश्चन नंबर फोर दैट इज ऑल्सो रिलेटेड टू द फ्लैजेला. विच अमंग द फॉलोइंग, क्वेश्चन नंबर फोर इज विच अमंग द फॉलोइंग, विच अमंग द फॉलोइंग एक्ट्स एज ए ट्रांसपोर्ट प्रोटीन, एक्ट्स एज ए ट्रांसपोर्ट प्रोटीन फॉर प्रोटॉन्स इन फ्लैजेला मोशन. चार ऑप्शन में से कौन सा प्रोटीन प्रोटॉन के फ्लैजेलर मोशन में और प्रोटॉन्स इन फ्लैजेलर मोशन. तो पहला ऑप्शन है एफ एल आई प्रोटॉन दैट इज प्रोटीन. बी ऑप्शन है सी जी एम पी मतलब साइक्लिक जीएमपी हम उसे कहते हैं. तीसरा ऑप्शन है ए टी पी, उसे हम कहते हैं एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट विच इज अ करेंसी ऑफ एनर्जी. एंड चौथा ऑप्शन है एमओटी प्रोटीन. तो इसमें से करेक्ट ऑप्शन है इस क्वेश्चन के लिए दैट इज डी ऑप्शन that is called as the MOAT protein. So this is the correct answer for this question number 4. So this in this case that proton they get bind to this MOAT protein, that proton they get bind to the MOAT protein and then there is a change in the this MOAT protein takes place, or conformation change will be takes place in this MOAT protein after the binding of this proton and then it results. So here it results in the releasing ring and that helps to the
movement or flagellar motion. So in this way that bacteria can move from one location to another location, and this protein that is called as FLI protein, it helps in the changing the direction of flagella. It helps in the changing the direction of flagella. Flagella की direction change करने में ये FLI protein help करता है, और यहाँ पे transport protein for protons in flagella, the correct answer is here MOT protein. तो ये हुआ question number 4. Now the fifth question is F pilus. See the fifth question. Question number 5. F pilus. This is a singular number. Pili is a plural number. F pilus has a major role as option A, motility of the cell. Motility of cell. Option B है port of entry of genetic material during mating. तीसरा option है attachment to host cell, attachment to host cell, और चौथा ऑप्शन है ह्यूमन इन्फेक्शन. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या है हमारा, एफ पिलस हैज अ मेजर रोल एज, एफ स्टैंड्स फॉर फर्टिलिटी, सो फर्टिलिटी पिलस हैज अ मेजर रोल एज. द करेक्ट आंसर इज हियर, इट इज अ पोर्ट ऑफ एंट्री ऑफ जेनेटिक मटेरियल. So this pila, actually if you see the structure of this bacterial cell, there is a, now we know that there is a flagella is present, it may be monotrichus, peritrichus, lophotrichus, or that is amphitrichus. And in addition to this flagella, there is a another structures or filamentous appendages are present, and these hollow filamentous appendages, these are called as pili. There is a fimbriae and pili are present on the surface of bacteria, and actually they do not function for motility, because bacteria ki motility ki agar kon kaam karta hai to wo kya hai, wo hai flagella, kyunki flagella ki sahayata se bacteria ek jagah se dusri jagah par move kar sakte hai. To ye answer to hamara yahan pe nahi hai. Okay, so attachment of host cell, there is a, that fimbriae is there, and that F pilus, or which is also called as sex pilus, it is also called as sex pilus, it is one of the port of entry of genetic material during mating. मतलब एक bacteria से दूसरे bacteria में genetic material जो exchange होता है वो होता है with the help of this F pili. F pili की सहायता से genetic material जो है जिसे हम DNA कहते हैं वो एक bacteria से दूसरी bacteria में exchange होता है, और इस प्रोसेस को हम कहते हैं कॉन्जुगेशन. दिस इज द वन टाइप ऑफ मेथड ऑफ एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल, जिसे हम कहते हैं कॉन्जुगेशन. तो इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स ये बी ऑप्शन, पोर्ट ऑफ एंट्री ऑफ जेनेटिक मटेरियल ड्यूरिंग मैटिंग. ओके, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 5. नाउ क्वेश्चन नंबर 6 इज, सी द क्वेश्चन नंबर 6, the capsule of Klebsiella pneumoniae, the capsule of Klebsiella pneumoniae, the capsule of Klebsiella pneumoniae is composed of heteropolysaccharide. क्वेश्चन क्या है हमारा कि Klebsiella pneumoniae का जो कैप्सूल है उसमें कौन सा केमिकल प्रेजेंट है, हेटेरोपॉलीसैकेराइड. ये ट्रू और फॉल्स टाइप क्वेश्चन है, ट्रू
एंड बी ऑप्शन है फॉल्स. ओके, तो सो व्हाट इज मीन बाय कैप्सूल. मैंने पिछले लेक्चर में मैंने आपको समझाया था कि अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ ए बैक्टीरियल सेल में और जनरल स्ट्रक्चर ऑफ ए बैक्टीरियल सेल में तो बैक्टीरिया के थ्री लेयर्स प्रेजेंट होते हैं. दिस इज द वन लेयर, देन उसके बाद है ये एक सेकंड लेयर, फॉर एग्जांपल दिस इज अ सेकंड लेयर, और उसके बाद है ये थर्ड लेयर. सपोज दिस इज द बैक्टीरियल सेल और सबसे बाहर की जो लेयर है उसे हम, सो देयर इज अ स्लाइम लेयर और कैप्सूल एक्चुअली और ग्लाइकोकैलिक्स. सो दिस कैप्सूल इट इज एक्सटर्नल साइड में कैप्सूल वहां पर रहता है एंड दैट प्लेस अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द पैथोजेनिसिटी ऑफ बैक्टीरिया. इट प्लेस द वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द पैथोजेनिसिटी ऑफ बैक्टीरिया. पैथोजेनिसिटी का मतलब है एबिलिटी टू कॉज डिसीज. बैक्टीरिया की जो क्षमता है, बैक्टीरिया की जो एबिलिटी है डिसीज कॉज करने की, ये इसे हम कहते हैं पैथोजेनिसिटी. और उसके लिए इंपॉर्टेंट जो स्ट्रक्चर है बैक्टीरिया का वो है दिस कैप्सूल. और ये जो बैक्टीरिया है, दिस इज द नेम ऑफ बैक्टीरिया, क्लेब्सिला निमोनी, इट इज द नेम ऑफ बैक्टीरिया. एंड द कॉजेटिव एजेंट क्लेब्सिला निमोनिया से जो डिसीज होता है, दैट डिसीज इज कॉल्ड एज निमोनिया. अभी आपने नाम सुना होगा, ये कोविड के पैंडेमिक में चल रहा है, जो अभी भी चल रहा है, हमारे इंडिया में भी चल रहा है और अदर कंट्रीज में भी चल रहा है. और निमोनिया अगर उसे होता है तो दैट इज दी कोविड निमोनिया. और जो पहले निमोनिया ऑलरेडी है उसे कहा जाता है दैट इज दी बिकॉज ऑफ बैक्टीरिया कॉल्ड एज क्लेब्सिला निमोनी एंड दैट डिसीज इज निमोनिया. ओके, और ये अलग अलग स्ट्रक्चर है, ये कैप्सूल स्ट्रक्चर है. तो ये जो कैप्सूल है, कैप्सूल ऑफ क्लेब्सिला निमोनी, ये किससे बना है? ये हेटेरो पॉलीसैकेराइड से बना है. पॉली मीन्स मेनी, पॉलीसैकेराइड मीन्स इट इज अ वन टाइप ऑफ शुगर कंसिस्टिंग ऑफ मेनी शुगर यूनिट्स, दैट इज कॉल्ड एज पॉलीसैकेराइड. और हेटेरो का मतलब है डिफरेंट. सो दैट पॉलीसैकेराइड इट कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोनोसैकेराइड यूनिट्स, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज हेटेरो पॉलीसैकेराइड. और क्लेब्सिला निमोनिया के कैप्सूल में ये हेटेरो पॉलीसैकेराइड प्रेजेंट रहता है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर है ये ऑप्शन, दैट इज ट्रू. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 6. नाउ द क्वेश्चन नंबर 7 इज, सी द क्वेश्चन नंबर 7, ये क्वेश्चन नंबर 6 हो गया हमारा. नाउ वी विल सी क्वेश्चन नंबर 7, वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी इंटरेस्टिंग वी कैन से हियर. व्हेन ए बैक्टीरिया स्विम, व्हेन ए बैक्टीरिया स्विम टूवर्ड्स ए केमिकल, मैंने बैक्टीरिया स्विम टूवर्ड्स ए केमिकल इज नोन एज, इज टर्म एज ऑप्शन ए पॉजिटिव क्यूमोटैक्सिस, ऑप्शन बी फोटोटैक्सिस, ऑप्शन सी निगेटिव कीमोटैक्सिस एंड ऑप्शन डी है मैग्नेटोटैक्सिस. सो फ्रेंड्स, अगर बैक्टीरिया पर्टिकुलर केमिकल की तरफ मूव कर रहा है या स्विम कर रहा है तो उसे क्या कहते हैं, उस टर्म को हम क्या कहेंगे? सो कीमो मतलब केमिकल्स एंड टैक्सिस मतलब टूवर्ड्स. कीमो का मतलब क्या है? केमिकल. एंड टैक्सिस का मतलब है टूवर्ड्स. अगर वो बैक्टीरिया केमिकल की तरफ मूव कर रहा है तो उसे हम कहेंगे कीमोटैक्सिस. उसे हम क्या कहेंगे? कीमोटैक्सिस कहेंगे. अभी बैक्टीरिया क्या होता है, अगर वो केमिकल बैक्टीरिया को यूजफुल है तो बैक्टीरिया केमिकल की तरफ मूव करेगा. अगर वो केमिकल बैक्टीरिया को हार्मफुल है सो दैट बैक्टीरिया विल मूव अवे फ्रॉम दैट केमिकल, केमिकल से दूर भागेगा. तो इसीलिए अगर केमिकल की तरफ बैक्टीरिया की मूवमेंट हो रही है तो उसे हम कहेंगे पॉजिटिव कीमोटैक्सिस. ओके, और सो
बैक्टीरिया अगर केमिकल से दूर भाग रहा है तो उसे हम कहेंगे निगेटिव केमोटैक्सिस। ओके, और फोटोटैक्सिस का मतलब है फोटो मीन्स लाइट, इफ देयर इज अ मूवमेंट टुवर्ड्स द लाइट देन दिस इज कॉल्ड एज फोटोटैक्सिस। जैसे कि हमें मनी प्लांट है, एग्जाम्पल ले सकते हैं मनी प्लांट का, द ग्रोथ ऑफ दैट मनी प्लांट इट इज टुवर्ड्स द लाइट, तो हो गया फोटोटैक्सिस। और मैग्नेटोटैक्सिस, मैग्नेटिक, मैग्नेट की तरफ मूवमेंट हो रही है तो उसे हम कहेंगे मैग्नेटोटैक्सिस। तो ये हो गया, तो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का ई ऑप्शन, दैट इज पॉजिटिव केमोटैक्सिस। तो फ्रेंड्स, जरूर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, एंड टू फॉर नोटिफिकेशन ऑफ अपकमिंग वीडियोस, सो काइंडली सब्सक्राइब दिस माइक्रोबायोलॉजी बाय संतोष नपते। थैंक यू।